পরভূমে অতিথির মতন আশ্রয় নিয়েছেন এই সব মানুষেরা নিজেদের ভিটেই ফিরে যাওয়ার উপায় নেই আবার ভারতেও ভাবে থাকতে পারছেন না পরিচয়ে তারা পাকিস্তানি হিন্দু প্রায় এক দশক আগের কথা পাকিস্তানে ধর্মীয় কারণে অত্যাচারের শিকার হয় বহু হিন্দু পরিবার পালিয়ে আসেন ভারতে দিল্লির মজনুকা টিলা এলাকায় অস্থায়ীভাবে থাকতে শুরু করেন তারা দিল্লি হাইকোর্ট তাদের উচ্ছেদের নির্দেশ দেয় मजनू टेला में हम रह रहे हैं पाकिस्तान से आए हुए हैं कोर्ट में यहाँ हम बैठे हैं इनका केस चल रहा है डी द्वारा तो कम से कम साल होने वाला है उनके बाद अभी हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिए हैं कि लू क्षेत्र इनको हटाया जाए तो हम सरकार से ये कह रहे हैं कि हम इतने जो 225 परिवार हैं 1100 तेरह के करीब सदस्य हैं महिला बच्चे कुल मिलाकर ये हम हम तो पाकिस्तान से हैं यहाँ कहाँ जाएंगे इसे हटाएंगे जहाँ गांव हो या कोई ऐसी जगह हो तो हम वहाँ शिफ्ट हूँ हम ये कहते हैं कि भाई हम किसान परिवार हैं सरकार कहीं से हमें कोई खेती बाड़ी या लीज की जमीन दे के हमें बसाया जाए जिससे हम यहाँ से चले जाएंगे क्या निजे बाषभूमि छाड़ते बाध्य পাকিস্তানের সংখ্যালঘুদের উপর ধর্মান্তরণের চাপ দেওয়ার কারণে দু বেশিরভাগই পাকিস্তানের থেকে এবং পাঞ্জাব প্রদেশের বাসিন্দা আদালতের উচ্ছেদের নির্দেশ আদালত বলছে দিল্লির মজনুকা টিলা যমুনা নদীর পার্শ্ববর্তী এলাকা পরিবেশগত দিক থেকে খুবই গুরুত্বপূর্ণ ও সংবেদনশীল এলাকা সংরক্ষণ করা প্রয়োজন দিল্লির উন্নয়ন পর্ষদ পাক হিন্দুদের উচ্ছেদের জন্য নোটিশ জারি করে সেই নোটিসের বিরোধিতা করে দিল্লি হাইকোর্টে মামলা করেন শরণার্থীরা দিল্লি হাইকোর্ট সে আবেদন খারিজ করে দেয় বসতির বহু বাসিন্দাদের কাছে বৈধ নথিপত্র নেই ফলে তাদের উদ্বেগ বেড়েছে নাগরিকত্ব সংশোধনী আইনে পাকিস্তানসহ প্রতিবেশী দেশগুলো থেকে আসা সংখ্যালঘুদের ভারতীয় নাগরিকত্ব দেওয়ার কথা হামিয়ে নে কাতে হামে মাদক দে কে হাম জিন্দেগি ভরখিলা এসে मदद थोड़ी सी चाहिए हमें इस चीज़ के लिए हमारे बच्चे हैं वो बिना आधार कार्ड के चल रहे हैं आधार कार्ड नहीं है बड़ों के भी नहीं है बच्चों के भी नहीं है बड़े की ये दिक्कत है और ये जितने विदेशियों और देश की बातें झगड़ा हो रहे हैं जंग हो रहे हैं किस चीज़ के लिए हमें डर लगने लगा कि हमारे बड़े लड़के उसको भी नहीं आधार कार्ड नहीं होते हैं पकड़ा ना जाए कोई ऐसा इंजाम ना लग जाए और जो हमारे बच्चे हैं उसको एडमिशन स्कूल में नहीं हो रहे हैं ज्यादा में ज्यादा दुख हमें यही चीज का है कि हमारे बच्चे ना पढ़ रहे हैं गवर्नमेंट को मैं अपील करना चाहता हूँ की गवर्नमेंट हमें जमीनें दी जाए ताकि किसानी का काम करके हम अपना गुजर बसर कर सकते हैं शहर का, का काम यह है कि उसमें रेडी पटरी है दो सौ ढाई सौ रुपया कमाते हैं कभी पुलिस वाले भगा देते हैं रेडी पटरी से कभी क्या कर देते हैं तो उसकी हमारे पक्का वो नहीं है खोखा मिला हुआ कि गवर्नमेंट से दुकान मिली हुई रेड़ी पटरी करते हैं उसमें जीवन बसर कर रहे है अधिकांश मानुष दिन मजूर तरह रास्ता जीविका चलान कैसान है हम दूसरा तो कोई कारोबार नहीं कर सकते है। कैसान है कैसान बनाएगा तो हम किसान बन सकते हैं बाड़ी खेती पोख सकते हैं ये कारोबार कर सकते हैं अभी है कुछ थोड़ा घना जो गुजारा चल रहा है कोई रेडी परेड़ी पर कोई कवर अबर बेच के बच्चों का गुजर कर रहे हैं তিরিশে মে দিল্লি হাইকোর্ট পাক হিন্দু শরণার্থীদের আবেদন খারিজ করে দেয় এক হাজারেরও বেশি হিন্দু শরণার্থীর ভবিষ্যৎ এখন অনিশ্চয়তার মুখে